zicea, mă poți pe la loc, te nimeni dat, gera ciun zon, te nimeni zic tu, zace ca, nu-mi place, zice, te nimeni dat, tot a, eu, ce mă duc să-i gera, mă tot, mă tot, mă e eu, mă sus, să-l imagi, bă, și am un sam, te nimeni dat, te nimeni, mă, a zice, eu să zic, te nimeni, e și timp, e meeting, zic, vorbim, zic, și gata, imagi, bă, și am un sam, zic, te nimeni, mă, zic, tu ești, la spunea, tu, bă, nu ne zic, eu, mă, da, zice, Bodri mă dau suștiențele, de nu văd ce tehnic se șpiute în antroni, mă zic cura asta cu nenți, mă zic la șpiute în șpiute în antroni, înapoi nenți, nenți în antroni, de nu, eu mă dau, sau să avea și vizion de portă, mă dau, mă zic cu zianul se depunea, păsvezi gos, mă zic, mă zic de casă ce o să vede, nu văd ce le zic, bombine arhitecții, cancel ce o să zaza sa adună, poți ce o să vede, Coni, așa, PowerPoint presentation din tam, să te îngaja, mona, tine, i, la sa răzat sa, până mă da, mă, hinde, și cu ea să nu con, bombeni, mă da, lețul să ceva, adică i, e time de ca și precesc, time de zi, și precesc la, am avut ca bot, bot, și cu buza, e, do, inshallah, este, mă da, mă, e, e și e tu ce-o muzica la, mă da, dream project, mă da, e mă zic, mă duc, Ele mă dau cum mă loc să-i. Până mă dau lei, disic leu, cărghile mă dau așa, în șpiote, mă dau e dream project, mă dau start, mă dau, inșallah, mă dau măjiti, șumă ar fi măjiti, mă dau stângeți măjiti, mă dau jang mea, dene, mă pe că mijiu, dene, mie e din nou haiște, mijia ța mă, hasă, inginerii, măjiti, mijia, eu repeși, măjia, ये ड्रीम प्रोजेक्ट को स्टार्ट हुआ है निजे जा शिक्षियों दे टाइम से वैसे निजे शिक्षियों टाइम से शिक्षियों दे निजे नजा सजेशन यू ठीक में दिखा नहीं सच्चेस चोस तेरे दस कोनी पावरपॉइंट प्रेजेंटेशन तंग आज निजे टेक्निकल नील कम से कम नोट चोस दे फीडबैक माने जरूरी साला जा दिया ते मापे मिजू अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सुंदर पसंमा ला जुआ कुलीन इजाज़ांस थे तेरे मतं ये प्रेजेंटेशन बो मतं जिक सरा दून ना शोधी तार ला जुक्सी जुक्से मतं यो तेरे कंप्लीट जाते स्टिंग ने तेरे मतं ये का डिस्कशन प्रो मतं सेशन जिया मतं यो थे तेरे तेरे सुपा तेरे कसूर ना जे लासन ने कहा उसने प्रेजेंटेशन इंसान हाल ना सिर्फ रिक्वेस्ट ही Jadi kami sih macam ni feedback itu, cara galak tu tak galak tu sesuatu tu tuh tuh sesuatu. Jadi saya macam apa tak macam nak tu, tapi tena once mistake tu mistake tu carry out sih macam tu. So macam sih macam ni feedback itu, macam sih macam ni jadi tu kami pesi tuan tu tu macam macam sesuatu. Macam ni idea macam sih tu, sih ni saya sama buat dengan design tu tu macam sih tu, tu macam sih tu fully present tu sesuatu. Makar macam sih tu tena dalam rock song. И тоа спекал во шест мазалужа. Ти нава жуваје ти. Ти дис презентиран го таа стена. Презентиран на јане пеше чиј готе. Гома најчесто на чиј пропозалио. Ни се пура ни на затна. Дене тестинг не. Ни се фидбек го топна. Тоа ма демонстрација го даде. Жума го таа квестион чо на като тој тебе на презентиран тајм го мако ексцесам. Сопа го таа дискусиони тајм ика. Поин ту поин сам синга на дискусија сте диале. Ма презентиран тајм ика баш сите реквест купи. Гома мажа идеја ми се пура ни на затна. Ти тестинг не. Ни се комент чуче спонламо чано. Cikgu kami bersih na, tapi ni nama cikgu mohon nak tu, tu macam positif feedback cikgu mana? Nearest, hamala station hota hai, be it railway station, bus stand, ya airport. Ab leh ka jo prominent airport hai, to airport se ek distance ka humne mark karte rakha hua hai. Next slide. Ye hamara existing jo site hai, ek satellite image ke upar humne superimpose karke apne site par hai. Satish zoom out chuki. Aap kar le. आप लोगों को भी मिल जाएगा, तो आप भी बात कर अच्छे से देख सकते हैं।
साइड है, इसमें जो साउथ फेसिंग है, जो साउथ फेसिंग है एग्जैक्ट वो सासुमा जो मस्जिद है उस तरफ में साउथ फेसिंग आ रहा है हमारा, और उसके बाद जो हमारा मेन रोड आ रहा है वो टुवर्ड्स खान मस्जिद से लेके जो एक नलका था वहाँ पे जो नलका वहाँ पे हमारा मेन रोड जो अप्रोच आ रहा है जिसका पूरा फेस हमें मिल रहा है। उसके बाद सेकेंडली जो हमारा अप्रोच मिल रहा है वो है टुवर्ड्स जो कंदोर और मार्केट की तरफ जो गली आ रही है वो सेकेंडली। तो अभी हमने क्या किया है, प्राइमरी रूट इसको लिया है जो खान मस्जिद से नलके की तरफ आ रहा है और सेकेंडरी रूट हमने लिया है जो गली बन रही है। इसका भी एक और रीजन है, अभी जो प्राइमरी एंट्रेंस है टुवर्ड्स ईस्ट में लगाया हुआ है जो मजिस्ट्रेट का अभी प्राइमरी एंट्रेंस है, अब हम उसको शिफ्ट करके ले रहे हैं टुवर्ड्स नॉर्थ। हम भी चाह रहे थे कि साउथ में ईस्ट फेसिंग में ही रखे, लेकिन ये जो रोड है वो प्रोमिनेंट रोड नहीं लग रहा है और फ्यूचर में कितना वाइडन होगा इसमें स्कोप नहीं लग रहा है। यहाँ पे भी बेशक स्कोप नहीं है लेकिन हम अपने प्रॉपर्टी में थोड़ा सा ऑफसेट लगा ले तो जो भी कहीं पर भी हमारा क्राउड या कहीं पर भी गैदरिंग होती है तो गैदरिंग का एक हमेशा उसूल रहता है कि कमरे में अगर गैदरिंग होती है तो कमरे के बाहर जाते टाइम हमें उसमें एक बफर जोन चाहिए ताकि जो भीड़ होगा वो फर्स्ट स्टेज पे थोड़ा सा डिस्पर्स हो जाए, सेकंड स्टेज पे फर्दर डिस्पर्स हो जाए और फाइनल स्टेज पे जब रोड पे आते टाइम पूरा डिस्पर्स हो जाए। उससे क्या इन केस ऑफ इमरजेंसी या कभी भी कुछ ऐसा कुछ अल्लाह ना करे लेकिन कभी कुछ हादसा हो जाता है तो जब लोग भागते हैं या फिर दौड़ते हैं तो उस टाइम पे भगदड़ ज्यादा ना बचे, उस चीज को हम देखते हुए हमने क्या किया मेन जो हमारा एंट्रेंस है टुवर्ड्स द नॉर्थ रखा हुआ। ये कुछ विजन्स थे प्राइमरी विजन्स, अगर हम चाहते तो इसका लिस्ट ऑलमोस्ट 20 से 30 तक हम ले सकते थे लेकिन वो कहने पर की बात चलती है, लेकिन हमारा जो प्राइमरी विजन है उसको हमने चार पॉइंट्स में डिवाइड कर रखा है। फोर पॉइंट सबसे पहले नंबर ऑफ नमाजेस, जितना हो सके नमाजेस ज़्यादा हमें अकोमोडेट करने हैं मस्जिद से। सेकेंड आ गया हमारा जो ट्रेडिशनल कैरेक्टरिस्टिक है लद्दाख का, उसको हमें थोड़ा सा रिफ्लेक्ट भी करना है इसमें। थर्ड आ गया हमारा जो लास्ट मीटिंग में एक बात हुई थी कि अल्टीमेटली मस्जिद में हम भी ये चाहेंगे कि एक तो हुआ कि अपने मन से मस्जिद जाना, एक हुआ कि हम कैसे लोगों को अट्रैक्ट करें कि ज़्यादा से ज़्यादा मस्जिद में आए। तो ये लास्ट टाइम हमें एक इनपुट मिला था, बहुत अच्छा लगा था। तो वो चीज़ क्योंकि यंगस्टर्स मोस्टली यंगस्टर्स को हम किस तरह से मस्जिद की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट करें। और तीसरा आ गया लास्ट आ गया हमारा प्रोवाइड स्पेस फॉर वुमेन्स ऑल्सो। माशाल्लाह शिया कम्युनिटी ना जितने भी औरतें लड़कियां बहने जो आना चाहें वो आ भी सकते हैं लेकिन उनका पर्दा बरकरार होगा और उनके लिए एक आइसोलेटेड आने जाने का जगह भी दिया जाएगा, उनके लिए भी गुस्ल खाना होगा, उनके लिए भी वुजू खाना होगा, सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा और दोनों मतलब जेंट्स और लेडीज में इंट्रेक्शन बिल्कुल नहीं होगा। तो उस हिसाब से हमने प्लानिंग को अप्रोच किया है। एग्जिस्टिंग मजिस्ट्रेट जो हमारे हैं उसका एक कुछ जैसे जामा मस्जिद का भी कुरान जामा मस्जिद का एक फोटो उठा लिया, उसके बाद अभी जो एग्जिस्टिंग मजिस्ट्रेट है उसका भी उठा लिया है, जो नया जामा मस्जिद बन रहा है उसका भी उठा लिया। तो जस्ट रेफरेंस इमेजेस कुछ उठाए हैं जो पहले कंडीशन में थे, अभी क्या हुआ है पहले जामा मस्जिद जो मेन मार्केट में उस साइड में मतलब उस तरह से और अभी हमारा इस तरह से बन चुका है। नेक्स्ट टाइम अगेन कुछ रेफरेंस इमेजेस हैं कि बाथरूम गुसल खाना आजकल के टाइम पे गुसल खाने में भी जैसे हम लोगों का आइडिया होता है सिर्फ वॉश बेसिन या कोमोड इंडियन स्टाइल वेस्टर्न स्टाइल, लेकिन अगर बाहर कंट्रीज में अगर हम जाए तो वजू के लिए भी बाजबता सेरेमिक्स में अच्छे खासे क्लोजेट्स बनने लगे तो उन चीज़ों को भी हम चाहते थे कि इनकॉर्पोरेट करें इस डिज़ाइन में। स्टार्ट करते हैं प्लानिंग से, जो हमारा टोटल एरिया है दो कनाल एक माटा एरिया मिल रहा है एज पर मेजरमेंट जो साइड एरिया होगा। रेवेन्यू रिपोर्ट में कितना होगा वो हमें पता नहीं है लेकिन हमें तो अभी जो एग्जिस्टिंग हमारा साइट है उसी के हिसाब से ही डिज़ाइन करना है, रेवेन्यू रिपोर्ट पे आप नहीं जा सकते। एग्जिस्टिंग साइट के हिसाब से हमारे पास एरिया आ रहा था दो कनाल एक मंजिल का, दैट इज अप्रोक्सीमेटली 10,900 स्क्वायर फीट एरिया। इसमें पूरे प्लान में जो ये वाला पोर्शन है उस कोने में हमारा खान मंजिल है और इस तरह से जो नलका है वो पोर्शन और यहाँ से हम टुवर्ड्स मार्केट के लिए जो गली जाती है वो
ये जो फसाड है वो फुल मिल रहा है हमें स्ट्रेंथ बैंक में, लेकिन इस तरह का जो फसाड है इसमें एक प्रॉपर्टी है जो किसी और प्राइवेट ओनर का विच इज रेजिडेंस, तो ये प्रॉपर्टी की वजह से थोड़ा सा इसमें हमें स्ट्रेंथ लेंथ कम मिल रहा है। ये एक और रीजन बन रहा था कि हमें अपना फसाड जो है मेन मेन एंट्रेंस या मेन फसाड टुवर्ड्स नॉर्थ लेना पड़ रहा था क्योंकि यहाँ पे उतना लेंथ बन नहीं रहा। पहला हमने क्या किया है, जो मेन रोड से अप्रोच होगा बेसमेंट में जाने से पहले यहाँ पे एक और स्लोप का एडवांटेज हमें मिल रहा है। अगर जैसे आप लोग सब मेरी को जानते हो उस एरिया में पहुंच चुके हो, तो नलका जो है वो एक हाइट पे है और उसके बाद एक स्टीप नीचे की तरफ स्लोप जा रहा है, जिसके बाद ये जो एली है ऑलमोस्ट ग्रेजुअल स्लोप पे आ रहा है। तो हमने क्या किया, स्लोप है उसका एडवांटेज लेते हुए हमने एक बेसमेंट का अप्रोच दिया है। बेसमेंट के अप्रोच लेने का एक ये रीजन था कि कुछ ऐसे सर्विसेज होते हैं जिसको हम खुला या फिर ओपन में नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरा एक जनरेटर नीचे रखा होगा तो उसका डीजल लाना, फ्यूल लाना या ऐसे कुछ सर्विसेज जिसके लिए हम गाड़ी अंदर ले सकते हैं, या एक जो अमूमन देखा गया है कि जैसे किसी का फौत हो जाता है तो हम ताबूत मस्जिद से ही ले जाते हैं, तो वैसे चीज़ों को हम अंदर बेसमेंट में गाड़ी ला के वहीं पर लोड वहीं पर अनलोड होगा ताकि ऐसे सर्विसेज हम बाहर एक्सपोज करके ना करें, उनको पर्दे में ही रहने दें। सेकेंड चीज़ जो शख साहब ने हमें कहा था, शख कासिम साहब ने हमें कहा था कि मस्जिद शरीफ का जितना एरिया है, जो एग्जिस्टिंग मस्जिद शरीफ का जितना एरिया है उस एरिया पे सिर्फ मस्जिद बन सकता और कुछ भी नहीं बन सकता। तो इसीलिए हमने क्या किया, जो एग्जिस्टिंग हमारा मस्जिद शरीफ का स्ट्रक्चर था उसको हमने खानगाह की तरह ही रखा है, उसमें हमने पार्किंग या कोई और सर्विसेज को ऐड नहीं किया। उसके बाद जो हमारे पास एरिया बचता है उसको हमने एक्चुअली यूज़ किया है अदर सर्विसेज के लिए, बी पार्किंग या फिर टॉयलेट्स के लिए हमने प्रोविजन दिया हुआ है। टॉयलेट एक ऐसा चीज़ है जो मस्जिद में आते टाइम वजू वसूल सब लोग करते हैं, लेकिन टॉयलेट का प्रोविजन बहुत कम होता है, तो लोगों को यहाँ आजू बाजू बहुत जगहों पर जाना पड़ता है। तो हमने क्या किया, बेसमेंट में टॉयलेट का एक अरेंजमेंट दे रखा हुआ है और उसके साथ कुछ ऐसे स्पेसिस दिए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर मैं इलेक्ट्रिकल जो लोडिंग का बात करता हूँ तो मिनिमम 120 kVA का लोडिंग हमारा आ रहा है विदाउट हीटिंग, अलग इलेक्ट्रिकल हीटिंग ना करते तो, और 120 kVA के लिए जो जनरेटर का स्पेस चाहिए होगा वो एक अलग से स्पेस रखा हुआ है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं, फॉर एग्जाम्पल चंदे मास हुआ या कोई कारपेट हुआ या ऐसे स्टोरेज का काम हमेशा निकलते रहता है, तो उसके लिए अलग से लार्ज स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है और उसके बाद एक्स्ट्रा एक स्पेस दिया हुआ है स्टोरेज के लिए। तो बेसिकली ये जितने भी हमारे पास स्पेसिस है ये स्टोरेज के लिए ही डेडिकेट किया हुआ है। इसके बाद हमारा एक ग्राउंड फ्लोर से बेसमेंट से ग्राउंड फ्लोर के लिए जो अप्रोच जाएगा उसका मेन स्टेयरकेस आता है इस पोर्शन में। इन सभी डिज़ाइन को ड्राइंग्स को हम डिटेल्स में अभी ऑटोकैड वर्जन में ही देखेंगे क्योंकि पीपीटी पे अभी हमने रियलाइज किया कि ज़्यादा अच्छे से ब्राइटर में आप ओके नहीं आ रहा, तो इसके बाद हम ऑटोकैड ड्राइंग्स में जाएंगे जहाँ पर आपको क्लियरली दिख जाएगा कि कौन सा स्पेस हमने काम में कैसे डेडिकेट किया होगा। नेक्स्ट स्लाइड, अब आते हैं हम ग्राउंड फ्लोर पे। ग्राउंड फ्लोर पे जैसे कहा गया था कि हमारा मेन अप्रोच जो है नॉर्थ से रहेगा, तो मेन रोड है उसके बाद नॉर्थ से अप्रोच देने में हमने सबसे पहले क्या किया, तो मस्जिद की प्रॉपर्टी अभी यहाँ पे एग्जिस्टिंग हमारा कुछ बिल्डिंग बना हुआ है तो उन बिल्डिंग्स को हमने हटा के सबसे पहले यहाँ पे एक कंपाउंड क्रिएट किया। इस कंपाउंड को ऑब्वियसली जो हमारा रोड लेवल होगा उससे थोड़ा सा 2 feet हम हाइट पर रखेंगे, लेकिन उस हाइट को अचीव करने के लिए जैसे बहुत सारे बुजुर्गान होते हैं जो मस्जिद शरीफ आते हैं तो हम लोगों को यूनिवर्सली एक्सेसिबल करने के लिए ताकि कोई भी आए उनको इजीली एक्सेस हो जाए, बीच में स्टेयरकेस तो रहेगा लेकिन साइड में 2 ramps भी दिए हैं हमने ताकि कोई भी आता है आराम से वॉक करके आ जाए और मस्जिद में आराम से वो दाखिल हो सके। उसके बाद मेरा फर्स्ट बफर स्पेस आता है, ये जो एक कॉरिडोर जैसा दिख रहा है ये कॉरिडोर सेमी क्लोज होगा, मतलब उसको हम चाहे तो ओपन रख भी सकते हैं और चाहे इसमें कुछ भी दरवाजे ओपन रखे बाकी क्लोज कर सकते हैं। उसके बाद हमारा सेकंड फेज आता है जिसमें अगेन ये एक बड़ा सा हॉल होगा, ये कॉरिडोर ही है लेकिन एक हॉल की तरह हमने रखा होगा और उसके बाद हम खानकाह में एंटर करेंगे। ये इतने सारे बफर जोन देने का एक ही मकसद था, जितना भी हम हीट गेन करते हैं या फिर पूरे हॉल को हम हीटअप करते हैं तो वो हीट को लॉस मिनिमम से मिनिमम हो, इसीलिए इतने सारे बफर्स दिए गए। लेकिन इतने बफर्स देने के बाद एक और जो कमी आ रही थी या फिर कोई रिस्ट्रिक्शन आ रही थी वो ये था कि अगर कभी क्राउड डिस्पर्स होना चाहे तो उनको कैसे इमीडिएटली डिस्पर्स करें, इसीलिए नंबर ऑफ ओपनिंग्स हमने बढ़ा दिए इसमें।
और एक चीज जो इस कॉरिडोर में हमारा मकसद होगा, जैसे सब लोगों को पता है हम लोग जाते हैं मस्जिद के दहलीज तक हम जूता पहन के जा सकते हैं, जिसके बाद हम जूता उतार के जाते हैं। तो इस पूरे कॉरिडोर में हम शू रैक्स प्रोवाइड करेंगे ताकि यहीं पे लोग आ जाए, यहीं पे अपने जूते वूते उतारे, उसके बाद जब अंदर दाखिल हो फर्स्ट बफर जोन में तो सब लोग नंगे पैर वहाँ पे दाखिल हो जाए, या फिर ये बोलते हैं कि विदाउट जूता है वो सब छोड़ के अंदर दाखिल हो जाए। अंदर जाते से ही हमारे पास दो सेक्शन आएगा, एक राइट विंग एक लेफ्ट विंग। राइट विंग में गुसल खाना, उसके साथ में वुजू खाना। गुसल खाना जरूरी नहीं कि सिर्फ गुसल ही करें, उसमें भी हम वुजू कर सकते हैं और देने के लिए वुजू खाना भी होगा। और उसी तरह लेफ्ट साइड में भी हमारा सेम चीज़ होगा, गुसल खाना फिर वुजू खाना। अब जो मैं बात कर रहा था कि अगर मान लीजिए खवातीन आते हैं मस्जिद में, उनके लिए हम ये एंट्रेंस यूज नहीं करेंगे, उनके लिए हमारे पास एक सेकेंडरी एंट्रेंस अलग से दिया हुआ है। सेकेंडरी एंट्रेंस से अगर हम अंदर दाखिल होते हैं, यहाँ पे मेरे पास सेकेंडरी स्टेयरकेस भी है और ये मेरा प्राइमरी स्टेयरकेस होगा। प्राइमरी स्टेयरकेस विल कैटर मतलब ज्यादातर लोगों को फर्स्ट फ्लोर पे लाने का, मतलब बाकी सारे फ्लोर पे लेने के लिए प्राइमरी स्टेयरकेस। और स्टेयरकेस का साइज जो है एक साइड का फ्लाइट वेट भी 2 मीटर अप्रोक्सीमेटली 7 फीट का चौड़ा हमने रखा हुआ है एक साइड का। तो उसी तरह से टोटल अगर हम लगाएं तो ये 14 फीट का वाइड होगा स्टेयरकेस होगा। और ये जो हमारा दूसरा सब स्टेयरकेस है या फिर ये मान लीजिए फायर एस्केप स्टेयरकेस या सेकेंडरी स्टेयरकेस, सेकेंडरी स्टेयरकेस का हमारा वेट होगा टोटल 10 फीट। तो एक फ्लाइट हमारा 5 मीटर 5 फीट या मान लीजिए 1.5 मीटर। अब ये जो आपने स्टैंडर्स लिए हैं ये एक्चुअली यूज होता है एज पर नेशनल बिल्डिंग कोड के हिसाब से कि कितने लोगों को कैटर करने के लिए कितना वेट का फ्लाइट है, या फिर जितने भी हमारा पब्लिक बिल्डिंग होता है उसमें स्टेयरकेस का क्या वेट चाहिए होगा। फर्दर हम खानका में दाखिल होते हैं, खानका में अगर हम चाहते तो क्या कर सकते थे कि टोटल एच टू एच हम पूरा यूज कर सकते थे एरिया, लेकिन हमने खानका में फर्दर एक बफर स्पेस क्रिएट किया हुआ है कि साइड से ही एक कॉरिडोर जैसा स्पेस पहुंच रहा है। जब क्राउड ज्यादा होगा या फिर जब लोग ज्यादा आएंगे तब ऑब्वियसली बात होगी कि लोग यहाँ पे भी नमाज पढ़ने के लिए आएंगे, लेकिन अगर यूजुअल बात करें और अगर हम थोड़ा सा सिस्टम को फॉलो करते तो ऐसे स्पेसिस को अगर थोड़ा ओपन रखें तो फायदा होता है, जैसे किसी भी किसी को बीच में किसी काम की वजह से जाना पड़ जाए तो बीच में सफर होना तो वो साइड से ही निकल सकता है। इसके बाद हमारे जी एक हमारा पोर्शन रहता है ये जो जोन है, ये जोन साइड जो है हमारा रेक्टिलिनियर है, साइड हमारा रेक्टेंगुलर नहीं है, साइड हमारा ज्योमेट्रिकल नहीं है, रेक्टिलिनियर भी कहीं पे गोल शेप भी आ रहा है लेकिन एलाइन लीनियर शेप में बहुत सारे कर्व्स पहुंच रहे हैं। उसको टैकल करने के लिए हमने क्या करा है, जितना हो सके मेन खानका को हमने ज्योमेट्रिकल शेप में अरेंज किया है, बाकी जो स्पेसेस हमारे बच रहे हैं उसको ये मस्जिद के अंदर ही होगा, ये बिल्टअप स्पेस के अंदर ही होगा, लेकिन हमने जो ज्योमेट्रिक को उसको थोड़ा सा फॉलो कर रखा है, बाकी स्पेस को हमने एक्स्ट्रा स्पेस रखा है हर एक। ये जो हमने शेड कर रखा है ये जो शेड वाला पोर्शन होगा जैसे ग्रीन वाला आपको सेक्शन दिख रहा है ये हमारा सर्कुलेशन स्पेस है। सर्कुलेशन स्पेस मतलब लोगों के चलने फिरने के लिए यहाँ ऊपर नीचे या कहीं पर भी जाना चाहे तो उसके लिए हमने डेडिकेटेड स्पेस जो सर्कुलेशन के लिए किया हुआ है वो हमने शो किया। अब सर्कुलेशन स्पेस को दिखाना जरूरी क्यों लगा, क्योंकि खानका को मस्जिद जब बन रहा है तो हमें पता है कि खानका हमारा प्राइमरी रिक्वायरमेंट होगा, लेकिन जो सर्कुलेशन स्पेस है वो एक्चुअली बैकबोन की तरह एक्ट करते हुए उसकी तरह यूज हो सकता है। अगेन इसमें एक चीज मैं ये मान लीजिए कि नॉर्मल दिनों में ज्यादा लोग नहीं आते हैं, लेकिन कभी कुछ ऐसे दिन होते हैं जैसे जुमा हुआ या फिर कुछ ऐसे दिन आते हैं जब बहुत ज्यादा क्राउड आ जाता है, तो ये स्पेसेस जो है उन दिनों में ज्यादा काम करेगा नॉर्मल दिनों के हिसाब से। अब फर्स्ट फ्लोर पे हम आते हैं, स्टेयरकेस या वो वाला स्टेयरकेस या सेकेंडरी स्टेयरकेस, इन दोनों स्टेयरकेस में से किसी को भी हम यूज करके फर्स्ट फ्लोर पे पहुंचते हैं। फर्स्ट फ्लोर पे हमारे पास 3 अलग अलग स्पेसेस हैं, एक मेन खानका आ गया, एक हमारे पास एक रेजिडेंशियल अपार्टमेंट है एक सेट का प्रोविजन दिया हुआ है, और तीसरा हमारे पास एक हॉल दिया हुआ है। अब इन 3 स्पेसेस में जो हमारा मेन खानका होगा वो सेम चीज जो ग्राउंड फ्लोर पे था वो रिपीट हो रहा है, लेकिन इसमें हमने बीच में कटआउट दिया है। इस कटआउट को देने की वजह से
वर्बल या विजुअल कनेक्टिविटी ज्यादा बैठी। तो अगेन जैसे मैंने कहा था, हम अगर चाहते या फिर हम अगर सिर्फ कैपेसिटी को लेकर डिजाइन करते हैं, तो हम हर जगह पे नमाजिस के लिए प्रोविजन देते हैं। लेकिन उसके जगह पे हमने क्या सोचा कि मस्जिद का जो अपना एक फंक्शन होता है उसको हम अच्छे से बरकरार रखें। तो उस चीज़ के चलते हमने फिर एक कटआउट का डिसीजन लिया कि हम कटआउट को मेंटेन करेंगे। और इन्हीं चीज़ों का है, इन्हीं चीज़ों का इनपुट सभी लास्ट में जब डिस्कशन होगा तो आप लोगों से मुझे इन्हीं चीज़ों के बारे में थोड़ा सा इनपुट चाहिए रहेगा कि ये अगर हम थोड़ी देर रखें तो बेटर है, अगर ना रखें तो कैसा होगा। नेक्स्ट सेकेंड फ्लोर पे अगेन खानका का हमारा सेम जो फर्स्ट फ्लोर पे बन रहा था वही चीज रेप्लिकेट हो रहा है। लेकिन इसके दोनों तरफ में एक तरफ एक डॉर्मेट्री का प्रोविजन दिया हुआ है, डॉर्मेट्री मतलब एक बड़ा हॉल होगा जिसमें बंदोबस्त का प्रोविजन दिया और उसके साथ में कुछ बात हुई और सेम चीज हमारा इस तरफ में भी दिया हुआ है। ये जो पोर्शन है, ये जो हॉल दिया हुआ है, ये हमारा एक्ट करेगा ऐसे हेल्थ सेंटर या ऐसे जिमनेजियम या कुछ ऐसा फंक्शन जिसको हम यूथ को अट्रैक्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। इस स्पेस का जो इसी स्पेस का मैं पहले इससे पहले भी जिक्र किया था, तो ये जो फीडबैक है मुझे पहले अभी के कमेटी मेम्बर से मुझे फीडबैक मिला था जो बहुत अच्छा लगा कि अगर जैसे जिमनेजियम का फंक्शन है जो हम शायद से मस्जिद में कैरी आउट कर सकते हैं और ये चीज़ें हैं जो अगर जैसे हेल्थ या फिटनेस ऐसी चीज़ों को अगर मस्जिद में इंकॉर्पोरेट करते हैं तो ज़्यादा यूथ भी अट्रैक्ट हो सकते हैं। और उसके बाद ये वाला पोर्शन हमारे पास मिल रहा है जो आगे का एक छोटा सा कॉरिडोर मिल रहा है, ये होगा जो ट्रेडिशनल लद्दाखी में रफसल हम जो यूजली बोलते हैं, तो रफसल का हमारा स्पेस ये वाला होगा। इसके नेक्स्ट फ्लोर जो फोर्थ फ्लोर पे, फोर्थ फ्लोर पे हमने एक चीज जो अलग से किया है वो ये है कि खानका जो मेन हमारा निवासी का जगह है तो उसको ऐसे ही रखा हुआ है, लेकिन उसके साथ में जो आगे हमारे पास हॉल या रूम्स बन रहे थे उसको हमने डिस्कार्ड कर दिया, छोटे दो डोम्स या गुंबद, दो छोटे गुंबद हमने इस फ्लोर पे इस लेवल पे प्रोवाइड किए। और इसके बाद जो नेक्स्ट फ्लोर पे जाएंगे तो हमारा मेन गुंबद आएगा जो मस्जिद के ऊपर आएगा। नेक्स्ट फ्लोर ये हमारे दो गुंबद छोटे नीचे आए हैं और एक मेन गुंबद ऊपर आया है और उसके बाद दो मीनार जो है हमारे टॉप फ्लोर पे आएगा। इस जो मेन गुंबद है, मेन गुंबद को गुंबद के साथ में ही स्काईलाइट का भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो अभी जब हम व्यू भी जाएंगे आपको क्लियर होगा कि वो किस टाइप का गुंबद हम प्रपोज कर रहे हैं। ये कुछ एब्स्ट्रैक्ट ऑफ कॉस्ट था जो हम जनरल थंब रूल पे हम निकालते हैं, जितने भी एस्टिमेट जितने भी हमारे टेक्निकल साहबान बैठे हैं इनको पता होगा, तो उस पर हम लास्ट में आएंगे, इससे पहले हम व्यूज और बाकी चीजें डिस्कस करें। ये हमारा आ गया फ्रंट एलिवेशन, जो मेन हमारा एंट्रेंस होगा वो वहां से अगर हम मस्जिद शरीफ को देखें तो ये हमारा टोटल एलिवेशन दिखेगा जो मेन नॉर्थ से दिखेगा। इसमें दो तरफ में जैसे अभी आपने देखा था जिमनेजियम, उसके बाद गुस्ल खाना, उस तरह से जो रूम्स आ रहे थे वो, और यहाँ पे क्वार्टर्स और डॉर्मेट्रीज और गुस्ल खाना, ये दो हम जो सेक्शन दे रहे हैं इसको एज ए टावर दे रहे हैं। ये दो टावर के आगे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक जाली वॉक हम बनाएंगे, जो जाली वॉक होगा ये हम पर्शियन आर्किटेक्चर से उठा रहे हैं, तो इसमें जो कार्पिंग्स या जो भी इसमें डिटेलिंग बनेगी वो डिटेलिंग नेक्स्ट फेज में हम बनाएंगे और इसके साथ में बाकी जो फेज हमारा बचेगा ये और इस साइड का जो फेज बचेगा इसमें हम जो ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर जो हम स्टोन मेसनरी लगाते हैं उसका हम ज़्यादा यूज करेंगे। जो मेन एंट्रेंस होगा वो दो फ्लोर को कवर करेगा। ये जो आप देख रहे हैं छोटे छोटे आर्चेस, ये हमारा जो फर्स्ट बफर स्पेस है वहाँ से हमें ये दिख रहा है, इसके बाद सेकंड अंडर जाके सेकंड बफर पे बफर स्पेस और उसके बाद हम खानका में दाखिल होंगे। थर्ड फ्लोर के लेवल पर, सेकंड फ्लोर के लेवल पे, तीसरे मंजिल के लेवल पे हमने कुछ आर्चेस रखे हैं जो मोस्टली मस्जिद शरीफ का एक आइडेंटिटी होता है, जो मस्जिद के आर्चेस होते हैं, जैसे हम यहाँ पर देख लिया कहीं भी हम मस्जिद वहाँ पर आर्च का काफ़ी यूज होता है। और फोर्थ फ्लोर, थर्ड फ्लोर जो हमारा चौथा मंजिल होगा वहाँ पे हमने एक रफसल का प्रोविजन रखा हुआ है जो हमारा लद्दाख की आर्किटेक्चर रिफ्लेक्ट करेगा। सेकंड फ्लोर के टॉप पे हमारा जो छोटा गुंबद आ रहा है दोनों तरफ के टावर पे आएगा और मेन जो गुंबद आ रहा है वो टॉप लेवल पे जाएगा। मेन गुंबद के दोनों तरफ में हमने मीनारे लिए हैं और ये मीनार जो है वो
भी तो हमने अपने हिसाब से डिजाइन किया था, लेकिन इसका जो रेफरेंस है हमने कुछ पर्शियन आर्किटेक्चर इराक और ईरान के आर्किटेक्चर से लिया, तो उस हिसाब से हमने डिजाइन रखा हुआ। ये जो सेक्शन दिख रहा है ये सेक्शन है, हम जब भी गली से नीचे बाजार की तरफ चलते हैं तो अभी जो यहाँ से आगे जाके कंदोर ये सब कुछ तो इसी साइड में, इसका एलिवेशन थोड़ा बहुत आगे से दिखता है बिकॉज हमारा जो प्लॉट है वो रेक्टेंगुलर नहीं है, आगे से आके थोड़ा सा पीछा जा रहा है, ये थोड़ा सा पोर्शन दिखेगा। और इसमें भी हमने ग्लेजिंग का क्या प्रोविजन रखा है, जो नॉर्मल हम फ्लोर वाइज ग्लेजिंग कर रहे हैं, मान लीजिए जैसे आप सबको लगा के हैं तो नॉर्मली लगा के क्या चलता है कि हम जो विंडो लगाते हैं तो सुंदर चीजा वो वाला सिस्टम ज्यादा चलता है, तो उन चीजों को हमने अवॉइड करके हम दो या तीन फ्लोर का एक ही साथ में ग्लेजिंग या एक ही साथ में विंडोज रखने का प्रोविजन रखा है, जिससे कि हमारा जो आर्च हो या फिर कोई भी इस्लामिक आर्किटेक्चर का रेफरेंस हो तो वो ज्यादा लाउड हम करके दिखाएं, और साथ में जो ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर है उसको भी कुछ लिमिट तक साथ में ले जाए। मेन एंट्रेंस के ऊपर जहाँ पे कुछ सॉरी इसमें ज्यादा ब्राइट नजर नहीं आ रहा है, लेकिन मेन एंट्रेंस के ऊपर कुछ हमने ऐसे कॉलम हेड हमने डिजाइन कर रखे जो मोस्टली बाकी आर्किटेक्चर या पाकिस्तान ज्यादा रिफ्लेक्ट होता है, और ये जो एलिमेंट्स हैं ये एलिमेंट्स जो है दूर या कारगिल इस एरिया में ज्यादा हमें मिलता है, और उसके ऊपर में हमने एक चीज़ का प्रोविजन दिया हुआ है। अगेन सॉरी कहूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो इसीलिए मैं सबको शेयर कर दूंगा सबको इजीली समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड। ये जो एलिवेशन है ये एलिवेशन है टुवर्ड्स सासुमा, और सासुमा में सबसे जो कॉमन सेंस या सबसे नॉर्मल जो मिल रहा था वहाँ से ये जो फेज है ये एक्चुअली हमारा साउथ फेज है, तो इसमें सबसे बढ़िया मतलब बन रहा था कि जितना हो सके ग्लेज यूज कर सके, तो हमने क्या किया दो दो फ्लोर का डायरेक्ट ग्लेजिंग उठा लिया इसमें, और जितना हो सके हम बड़ा ग्लेज और वो भी डीजीओ डबल ग्लेजिंग यूनिट इसमें हम प्रोवाइड हम प्रोपोजल रख रहे हैं, टफन ग्लास हम ये प्रोपोजल नहीं रख रहे हैं। टफन ग्लास का एक डिसएडवांटेज ये होता है कि वो सिंगल लेयर होता है और उसमें हीट एक्सचेंज बहुत जल्दी हो जाता है, तो अगर हम अंदर को हीटअप कर भी रहे हैं तो हीट लॉस बहुत इमीडिएटली हो जाता है, तो इसीलिए हम डीजीयू में बड़े ग्लास का इसमें प्रोविजन रखते हैं। और साथ में जो सबसे बेसिक शिंसक होता है, अभी जो हम शिंसक यूज करते हैं बिग टाइम बहुत ज़्यादा डिटेलिंग और बहुत ज़्यादा मल्टी लेयर्स में जाना शुरू कर दिया हमने, अब हम उसको अवॉइड कर रहे हैं, हम सिर्फ 12 इंच का टोटल हम शिंसक इसमें प्रोवाइड करेंगे। तो अगेन जैसे कहा था ट्रेडिशनल को हमें मेंटेन रखना है ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर को, लेकिन हमें ये नहीं भूलना है कि ये एक मस्जिद शरीफ है तो हर एंगल से मस्जिद शरीफ का भी उसमें लुक आना चाहिए। एक छोटा सा वीडियो पर जो आप आखिर देखेंगे टोटल 12 आर्टिकल जो 12 इमाम को डेडिकेट किया गया साथ ही इमीडिएटली जॉइंट प्रॉपर्टीज चल रहे हैं, तो इसीलिए हमने उसमें कोई भी ओपनिंग्स अवॉइड की। और एक चीज़ हर जगह पे ओपनिंग देने का जरूरत नहीं होता है, जितनी लाइट चाहिए हमारे पास अबंडेंट लाइट मिल रही है, जितना हीट चाहिए हम अबंडेंट हीट ले सकते हैं फ्रॉम साउथ, तो इसीलिए हमने अवॉइड किया है कि हर जगह पे विंडोज ना डालें। ऐसे रेफरेंस जो अभी हम बता रहे थे कि आजकल डब्ल्यूसीज की तरह सेरेमिक्स में बहुत सारे ऐसे क्लोजेट्स बनते हैं जिसको हम मूसी के लिए या डेडिकेटेड मूसी पाने
के लिए यूज़ कर सकते हैं, उनका रेफरेंस इमेजेस भी हमने दिखाया है। इन अप्लाइंस को यूज़ करने का या उन चीज़ों को यूज़ करने का एक ही फ़ायदा रहता है कि हम कम स्पेस में कम पानी में ज़्यादा यूटिलिटी बना सकते हैं। तो हमें लगता है कि अगर हम अडाप्ट करते हैं उसमें कोई बुरी बात नहीं होगी, और पानी का तो वैसे भी हमें पता है कि स्कैसिटी हो रही है, तो उन चीज़ों के लिए हमें कुछ रेफरेंस इमेज होता है। इंटीरियर के लिए जो आर्चेस हैं या मेहराब, जितने भी हमारे इस्लामिक आर्किटेक्चरल एलिमेंट्स हैं, इन चीज़ों को अभी हमने फाइनल नहीं किया है। ओनली रीजन बीइंग, इन चीज़ों को फाइनल करने से पहले हम चाह रहे हैं अब से हम इनपुट दें जितना हो सके, कौन सा प्रेफरेंस आप करते हैं। अगर हम इंटीरियर की बात करते हैं वो बहुत वाइड स्कोप होगा, लेकिन हमें ऐसा भी मतलब हमें ये ख्याल में रखना है, जहन में रखना है कि बहुत ज़्यादा लाउड करना, बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक वर्क करना वो भी अच्छा नहीं लगता है। तो जो भी हम काम करें वो एक लिमिटेड एक दरमियान से करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, प्रेजेंटेबल रहता है। तो इसीलिए हमने तीन अलग अलग टाइप के लिए, जैसे एक लाउड है, एक बहुत ही लाइट है और एक मीडियम स्केल का है। तो इन चीज़ों के बारे में हमें आपसे जितनी हो सके राय चाहिए। सिर्फ इंटीरियर पर नहीं, गुंबद पर भी बहुत सारे एस्थेटिकल या कार्विंग्स या आर्टिस्टिकल वर्क्स होते हैं, मतलब इस्लामिक आर्किटेक्चर। हम चाहे इस लेवल पे भी जा सकते हैं, हम चाहे उससे डिटेल लेवल पे भी जा सकते हैं, लेकिन मैं से ये कहूँगा कि कोई भी चीज़ हमें सेलेक्ट करने से पहले ये सोचना है कि इससे क्या कॉस्टिंग पे असर पड़ रहा है, इससे क्या हीटिंग पे असर पड़ रहा है, क्या ये लद्दाख के हिसाब से ज़्यादा अच्छा बैठेगा नहीं बैठेगा। जैसे हमने अभी गुंबद को प्रपोजल में डाल दिया, लेकिन गुंबद के ऊपर के डिजाइनिंग का हमने अभी प्रपोजल फाइनल नहीं किया। मीनार जैसे अभी हम बोल रहे थे कि जो हमने अभी प्रपोज किया था वो हमने दो तीन मीनार्स को मिला के उसमें कुछ कॉम्बिनेशन करके हमने मीनार बनाया था। उन्हीं मीनार्स के लिए हमने रेफरेंस जो उठाए थे उसका हमने रेफरेंस नाम भी जो मिला था वो चार के साथ। तो ये मीनार्स का देख के हमने अपना ही एक मीनार उसमें एक्सप्लोर करके डिजाइन करके जा रहे थे। कलका के अंदर जो अभी हम प्लेस देख रहे थे टुवर्ड्स सासुमा मस्जिद की तरफ, अंदर से हमें ऐसा लग रहा, तो उसके लिए हमने एक रेफरेंस इमेज उठा लिया था। एक और चीज़ आपको जैसे कहना चाहूँगा कि अभी जो हमने डिज़ाइन बनाया वो कॉन्सेप्चुअल लेवल पे, तो हम डिटेलिंग इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि कॉन्सेप्चुअल लेवल अगर फाइनल होता है तो हम डिटेल ड्राइंग पे जा सकते हैं। कॉन्सेप्चुअल लेवल पर कुछ चेंज होता है तो हम उसको फिर से कॉन्सेप्चुअल लेवल पे इंटीरियर डिज़ाइनिंग या सब कुछ पे हम उसमें कमेंट नहीं कर सकते ना डिज़ाइन कर सकते, तो इसीलिए हमें कॉन्सेप्चुअल लेवल पे रेफरेंस इमेजेस उठा के आपको दिखाने के लिए ताकि अंदर से कैसा दिखे पास कर सकते। इसके बाद हम कुछ ऐसे स्लाइड्स प्ले करेंगे जिसमें इंटीरियर एक्सटीरियर कॉन्सेप्चुअल लेवल पे क्या क्या दिखेगा, कैसा दिखेगा, उसको थोड़ा हम एलैबोरेट करेंगे। ये जो सेंट्रल कोर्ट है ना उसका मस्जिद का, ये उसका व्यू होगा। स्काईलाइट नहीं चलेगा वो, एक स्काईलाइट का बीच में से कटआउट करता है उसका एक। अगर हम नीचे से ऊपर देखते हैं तो हमने इस तरह से जो बीच का स्काईलाइट है उसका प्रपोजल रखा हुआ है, जिसमें हम बीच में अगर चाहें तो घूमर कुछ और लगाना चाहें उसका प्रपोजल कर सकते हैं। अगर ऊपर से नीचे की तरफ देखें ऐसा रहेगा, ये हमारा साउंड ट्रांसफर होने ना वॉइस वो अच्छा हेल्प करेगा, ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम में। फिर अभी ये हमारा हो गया प्रेयर हॉल का मेन फर्स्ट फ्लोर, जो हमारा मेन खांडा है उसका। अब यहाँ पे जैसे कैपेसिटी वगैरह अभी हम सब कुछ आपको डिफाइन कर लेंगे कहाँ पे आ रही है, लेकिन यहाँ पे जो अभी हमने जर्नेमर्स दिखाया वो एक एक जर्नेमर्स 2-3 इंच वाइड हमने प्रपोज किया है, और जनरल प्रैक्टिस में कुछ और होता है उसको हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। मेन खांडा के बाद जो एक बता रहे हैं कि अंदर ही एक कॉरिडोर की तरह हम एक करना चाह रहे हैं ताकि कोई सफा को ना पड़े और वो साइड से निकलना, तो वो एक बैरिकेड में आप देख रहे हो 3 कॉलम्स के बाद एक अलग से जगह छोड़ा हुआ ताकि लोग आराम से बाहर निकल सकें।
ये वो पेरिफेरी होगा। ये इमाम बार का एक्सटर्नल व्यूज है। पर मोहसिन साहब है ना, ये लेवल तक है ना, ऊपर का जो लेवल है वहां तक पहुंच सकते हैं इजीली। ये लेवल ब्रेक करने के लिए हमने स्टोरेज बढ़ा दिया
और मिनिमम कार पार्किंग छह गाड़ियों का हमने ऐसा रखा है कि वो अंदर जाए इसके लेवल पे और एक दूसरे की वजह से ब्लॉक ना हो और इजिली बाहर भी निकल सके। पीछे लुक के जाग भाई ये मेरा ग्राउंड फ्लोर होगा। ये एंट्रेंस हमारा जो लेडीज के लिए फीमेल्स के जो एंट्रेंस था वो एक डेडिकेटेड एंट्रेंस था, ये वाला पोर्शन है, बाकी सभी लोगों का एंट्रेंस